आपके पास भी ऐसा स्पीकर होगा जिसका कोन फट गया होगा जैसा मेरा यहाँ पे है। तो आज मैं इस स्पीकर को ठीक करने का एक तरीका बताऊंगा। स्पीकर को ठीक करने के लिए मैं इस टाइप का पैसिव रेडिएटर यूज करूंगा। उसके लिए स्पीकर का ऊपर का मेटल को क्लीन कर देना है पूरा इस तरह से। अब पैसिव रेडिएटर के बीच वाला मेटल को हटा लेना और फिर इस तरह से स्पीकर के टॉप पे इसको चिपका देना। ये स्पीकर रिपेयर होने के बाद अच्छा तो नहीं दिखेगा पर आवाज बहुत अच्छी आएगी, क्योंकि मैं इसका टेस्ट भी करके दिखाऊंगा। इस स्पीकर को चलाने के लिए मैं PAM 8406 वाला एम्पलीफायर यूज करने वाला हूँ 5 वाट का। इसकी कनेक्शन एकदम आसान है। इसके साथ में एक ब्लूटूथ भी यूज कर रहा हूँ मैं। अभी रुको, ये तो विदाउट इनक्लोजर है। इनक्लोजर के साथ में देखते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर देना।